इसी चलाना है। गुड मॉर्निंग टू यू। आई एम नीरज अग्निहोत्री फ्रॉम भोपाल। टुडे आई विल टेक द क्लास ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज, दैट इज द पार्ट बेसिक लैंग्वेज स्किल। दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक बच्चों, एंड यू हैव टू पे अटेंशन व्हाट आई एम सेइंग, बिकॉज इट इज नॉट ओनली टू गेट थ्रू इन द एग्जामिनेशन, बट इट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट थ्रू आउट द होल लाइफ कि वॉट आर द बेसिक लैंग्वेज स्किल्स। तो वन थिंग आई वॉन्ट टू से टू यू, इफ यू हैव माइक प्लीज हैव माइक विद यू, बिकॉज आई विल आस्क सम क्वेश्चंस, बिकॉज इट इज द क्लास ऑफ ग्रामर, इट इज द क्लास ऑफ लैंग्वेज टीचिंग, इट इज द क्लास ऑफ लैंग्वेज लर्निंग। सो आई विल आस्क फ्यू क्वेश्चंस, if you respond to my question that will be better. So first the topic is basic language skills. In this language skill I will take two classes, one part 1 today and part 2 on some other day. So this part 1, before I begin, first I want to know that your topic is basic language skills. If anyone of you could tell me what is a skill, could you tell me any boy from any college, what do you mean by because before I teach you language skills, you must know the meaning of word skill, what the skill is, what skills are. Could you tell me from any Riba, Koti Riba, are you listening me? Do you know the meaning of skill? Sihor, Jhabua, you must be, please don't waste time. You are a student and I am simply knowing, I want to know what is the meaning of a skill, because you are going to learn language skills. You are going to know language skills. So first and foremost, the very important question to you is, what do you mean by skill? Could you tell me? Any student from Raisen, from Burhanpur, are you hearing me? Keep mic with you. What do you mean by skill? If you don't know the meaning of skill, how will you understand what language skills are? Okay, but keep mind mic with you. I will ask some more questions. I am telling you basic language skill. Before I discuss you what the language is, I have to explain you what skill. Actually, skill is ability to do something well. Skill is ability to do something well. It is a result of experiences, usually as a result of experience and training. Skill, I am telling you the meaning in Hindi, kushalta, bhashai kushalta. When you talk about skill, means skill comes as a result of experience and training. So I want to tell you this, here I am teaching you theory part. That part will not be covered by here, because if you use word skill, it involves training, it involves experience. So whenever the syllabus has been designed, they might have missed the part, because without training, without experience, language skill cannot be achieved. But here
I am talking about the theoretical part of skill. So first, basic language skill. I hope that you might have understood what is the meaning of skill. Skill means ability to do something well, usually as a result of experience and training. Skill involves training, that is called kushalta. Now you are going to know bhashai kushalta. How will you skillful? How will you skilled in language? Language, speaking, writing is concerned. So before, now I have explained the term skill, and before I discuss you, it is very important to know, this will be the part of my lecture today. First, I will discuss you what is language, how will you define language, what the language is, and second part of my lecture will be what is language acquisition, how you will obtain linguistic competency, aapko bhasha ki kushalta kaise aayegi, and what are the basic steps of language learning. When you learn language, any language, it may be Hindi, it may be English, it may be other language, but at the same time you must know what steps of language learning, basic steps, what are the basis, what are the basic requirements when you are going to learn a language. Jab aap koi bhasha seekhte hain, uski prarambhik avashyaktaen kya hain. Iske baad borrowing from other languages. Ye bhi important cheez hai. Every language, especially we are talking about English language, English language has borrowed, a continuous process of borrowing words from other languages is going on. So this is the, these four parts will be the topic of discussion here. But remember, these all parts are theoretical parts. Language learning will not be completed unless you are given adequate training. You cannot be skillful. You cannot be skilled. So that part is not complete here. But whatever syllabus is there, I am telling you the first of all my, and this is the second part that I will discuss in some other lecture. Then the entire language skill chapter will be completed. Now the first thing that is on your screen, see the question, what is language? Up now, take mic. Please tell me, any of you tell me, what do you feel? What is language? Because you have speaking language since your childhood. But I want that, give some definition. What is language? Tell any student from any college, Raisen, Jabua, Reba, Kothi Reba, Hoshangabad, tell me what is language. बच्चों जब तक आप बताएंगे नहीं तब तक आपको किसी चीज की कुशलता हासिल नहीं होगी. आप माइक ले लीजिए, टेक माइक विद यू एंड यू आंसर माई क्वेश्चन. वॉट इज लैंग्वेज? वॉट, हाउ विल यू डिफाइन लैंग्वेज? वॉट इज लैंग्वेज? एनी वन? आई थिंक प्लीज डोंट वेस्ट टाइम. यू टेल, डरो नहीं, गलत हो जाए कोई बात नहीं. आई एम ए टीचर, यू आर ए स्टूडेंट, योर आंसर मे बी correct, your answer may be incorrect, but I want to know, what do you feel? What is language? Okay, no problem. But this is your, on your screen, it is basically common, in common, yes, it are medium of sentence. We expect language. We express language. And here we know that there are three things that you must discriminate. Tino cheezo ka uttar maalum hona chahiye aapko. Jab basic, you are going to learn basic language skills, you know the term linguist,
You know the term grammarian. You know the term who is the trainer of language. These are three words: linguist, grammarian, and trainer of language. These three words, these three persons involved in learning process. You see, it is a medium of expression. I am telling you what the language is in the eye of linguist. एक भाषा वैज्ञानिक भाषा को क्या कहता है? He says it is an oral auditory habitually used arbitrary symbols. Language क्या है? When you see on your screen, three points are given: A, B, C. A is word, B is sentence. The bigger form of word is sentence. So, oral language is oral as well as auditory. Language is spoken, language is heard, then the meaning is clear. So, these are two components. Language is oral and language is arbitrary. But it is habitually used, oral and arbitrary symbols. We are in habit of using that language. Before I discuss some other components and constituents of language, this is very important that you tell me, I have spoken you about language, but language is also of two types. One language is uttered by bird. One language, what we speak in words, what we speak in sentences. But there is also another part of language that is called non-verbal language. Because it is very necessary to know, before you learn language skills, it is very important that you must know there are two parts of language. One is verbal and the other is non-verbal language. Because these two components makes the language complete. So, verbal, I have told you, words and sentences, that is called oral, that is called auditory. You can listen that language, but there is another side of language that is called non-verbal language. And in modern time, you might have heard the word body language. Sometime you might have heard saying, what was his body language? So there is also, unless body language consists of language of eyes, facial expressions, gesticulations, proxemics, haptics. There are so many components of body language also. So many times you convey with eyes, you convey through your facial expressions. I would like to give you a few examples. Because all of you know Hindi, because Hindi is your mother tongue. You are learning English as a second language. So I am giving one example of body language. That is from Hindi poet. There is one poet in Hindi, Jagannath Das Ratnakar. He has given the situation when Udho, a friend of Krishna, comes to meet Gopikai. He wants to convey the message of Krishna to Gopikai. When he meets these Gopikai, these female friends of Lord Krishna, they were overwhelmed of joy. They wanted to convey something, but they could not speak. At that time, what did they do? I am reciting one line, that's why you will understand what is non-verbal language. That I am reciting, Nek Kahi Bainan So. This is the poem, Nek Kahi Bainan So. Bainan means words. That I am telling you, non-verbal language. Nek Kahi means very little through the words. They were so overwhelmed with joy that message from Krishna has come. Somebody has brought the message. तो नेक कही बैनन सो अनेक कही नैनन सो. नैन मीन्स आईज. दे एक्सप्रेस्ड देयर वॉइस वॉज डम, दे कुड नॉट स्पीक एनीथिंग, बट दे कन्वेड सो मेनी थिंग थ्रू देयर आईज.
नेक कही बैनन सो, अनेक कही नैनन सो, और रही सही कही दीनी असुअन सो हिचकिन सो। दिस इज नाउ यू विल अंडरस्टैंड व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ नॉन वर्बल लैंग्वेज, एंड इट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ लैंग्वेज, बिकॉज वर्बल व्हेन यू अटर वर्ड्स, बट व्हेन यू डोंट अटर वर्ड्स इवन यू कन्वे योर मीनिंग, बट दैट पार्ट यू मस्ट नो, बिकॉज बिफोर यू नो द बेसिक लैंग्वेज स्किल्स। तो दीज गोपिकाएं हैज कन्वेड थ्रू देयर आईज, कन्वेड थ्रू देयर टीयर्स एंड थ्रू देयर साइनिंग एंड मोर्निंग, वट एवर इट इज यू से। सो दैट इज द एग्जाम्पल। आई एम ऑल्सो गिविंग यू वन मोर एग्जाम्पल टू एक्सप्लेन दिस नॉन वर्बल लैंग्वेज, बिकॉज ऑल आर यू आर मोस्टली फ्रॉम मध्य प्रदेश, यू मस्ट बी नोइंग रामायण ऑफ तुलसीदास, when exile band was given to Ram Lakshman and Sita was also going with them, the village women ask, they want to know the introduction of these two persons. They ask Sita, who is this and who is this? So what you see again, non-verbal interaction, you see how major part they are playing, interactions playing major part. Then how Sita replies to those village women. Pehli, first line is, she has taken name of Lakshman. He is Lakshman and he is my Devar. Then how did she introduce Ram? You see, non-verbal. Bahuri Badan, I think you must be knowing Hindi also, I will translate it. Bahuri Badan, Bidhu Anchal Dhaki, Piyatan Chitahi, Bahohakar Baki, Khanjan Banju, Tiriche Nainan, Nijapati Tinahi Kahewsiya Sainan. Ab aap dekhiye, Sita has not spoken any word. She has not uttered any word. निज पति तिनहिं कहेउ सिया सैनन, सैनन मीन्स इंडिकेशन, इशारे, उन्होंने इशारे से ही बता दिया ही इज माई हस्बैंड। सो दैट वट आई एम गोइंग टू से इज कि वर्बल एज वेल एज नॉन वर्बल, दीज आर टू मेजर कंपोनेंट्स ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज, एनी लैंग्वेज, whether it is English language, it is Hindi language. So when you want to understand what language skills are, before you must, this must be clear to your mind that language has two components, language has two parts, language has two kinds. One is verbal, verbal means language uttered by words. Another is non-verbal, language conveyed through body parts, through eyes, lips. So this is here I am discussing today in my class. I will focus verbal language, but I have told you because it is also an important part of language. These words, sentence and meaning, these three processes are involved there. Words, then sentences, they are oral, that speak, that are spoken, meaning, when you listen something the meaning is clear. अब हाउ यू अक्वायर लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंसी। अब ये तो आप जान गए कि भाषा क्या होती है। भाषा दो तरीके की होती है, एक शब्दों की भाषा होती है और एक गैर शब्दों की भाषा होती है। अब इस भाषा की दक्षता, कुशलता हम कैसे प्राप्त करें, हाउ वी कैन बी स्किल्ड इन ए पर्टिकुलर लैंग्वेज, स्पेशली इंग्लिश लैंग्वेज, हम अंग्रेजी भाषा में प्रवीणता कैसे प्राप्त करें। तो यू सी दिस चार्ट ऑन द स्क्रीन, फर्स्ट पार्ट इज पार्ट्स ऑफ स्पीच। दिस पार्ट यू हैव बीन लर्निंग, यू हैव बीन स्टडीइंग सिंस योर प्राइमरी स्टेज, बट इट इज द बेसिस ऑफ लैंग्वेज। सेकेंड, यूजेस ऑफ पार्ट्स ऑफ स्पीच, how will you use these parts of speech, and then comes vocabulary means list of word. These three components are very important. Unless you know parts of speech,
function of parts of speech, uses of parts of speech, you cannot write correct English, you cannot write good English. Neither you can read, nor you can write, nor you can speak. So this is very important, parts of speech. Now I will again put a question to you, and you please answer my question. What is parts of speech? Or do you know the kinds of parts of speech? Tell me the number of parts of speech. Could you tell me, any one of you, because you have been studying it, take mic in your hand. You have been studying it since your primary classes. Then you know the importance. It is the basis of language learning. Parts of speech. Do you know the kinds? Anyone from any college student, tell me the number of parts of speech. Tell me the number. Please hurry up, because I have only 45 minutes. And I have to, what are the numbers of parts of speech? See this tree. There are 8 parts of speech. There are 8 parts of speech. And these parts of speech are basis of language learning process. If you don't know the kind, the use, the function, the role, you cannot form the sentences. Simply knowing the number is not sufficient. Suppose you have known the number. There are 8 parts of speech. You have come to know noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, conjunction, interjection. It is not enough. Because simply you have learnt the names. But what functions they play. What functions they play in sentence formation. That I am telling you. This is the, why do we study these parts of speech? Any one of you tell me, why do we, abhi tak aap padhte aa rahe hain bachpan se, agar angrezi mein nahi bol sakte, hindi mein bata dijiye, ki why do we study these parts of speech? Ye parts of speech abhi jab aage hum batayenge, itne important hain ki har step par aapko iska use malum hona chahiye. Why do we study parts of speech? हम parts of speech की study क्यों करते हैं? अभी से 6th class में और उसके पहले आप पढ़ते आ रहे हो noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, conjunction, interjection. लेकिन क्यों पढ़ते हैं? इसका क्या है? इसका क्या महत्व है? अगर हम इसको ना पढ़ें तो क्या है? तो जब तक आप ये नहीं जानेंगे, why do we require them? इसकी हमें आवश्यकता क्यों है? और आवश्यकता भी है. तो इनका रोल क्या है? What role do they play in sentence formation? अभी हमने पहले बताया था कि भाषा के लिए आपको शब्द चाहिए, शब्द के बाद आपको वाक्य चाहिए, वाक्य के बाद उसकी मीनिंग आनी चाहिए. तो अब सेंटेंस फॉर्मेशन में हमें इनकी आवश्यकता क्यों पड़ती है? आप में से कोई बच्चा बताएगा, could you tell me? Because this is very simple question. आप थोड़ा बताने का try करेंगे तो हमें भी लगेगा you are understanding. This is language class. जब तक unless you interact, you participate in discussion, कि why do we study these parts of speech? हम इनको parts, अच्छा पहले, सबसे पहले हम पूछ लें, do you know noun? आप लोग कोई noun, पहला part of speech होता है noun. आपको किसी को noun मालूम है? हाँ बच्चे बताओ. यस यस यस. हेलो. यस हेलो. हाँ गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज. हेलो हेलो. हाँ बताओ बेटा. सीहोर से, नसरुल्लागंज सीहोर बच्चे. हाँ जी सर. नाउन इज द नेम ऑफ पर्सन प्लेस और थिंग. ओके इट इज वेरी गुड. अब ठीक है, ये तो आपने डेफिनेशन बता दी. आर यू स्टूडेंट? नो प्रॉब्लम, नो प्रॉब्लम, यू कंटिन्यू. आपने बता दिया नाउन इज द नेम ऑफ पर्सन प्लेस आर थिंग. अब आप ही बताइए हम इसको क्यों ये पढ़ते हैं? व्हाट इज द फंक्शन ऑफ नाउन? नाउन का फंक्शन क्या है? व्हाट इज रोल ऑफ नाउन इन सेंटेंस फॉर्मेशन? हमारा दूसरा क्वेश्चन है कि नाउन तो हम जानते हैं,
प्लेस पर्सन थिंग, लेकिन हम इसको क्यों पढ़ते हैं और इसका रोल क्या है? जब हम कोई वाक्य बनाते हैं तो नाउन कोई रोल प्ले करता है क्या? तो इसका क्या रोल है, यू टेल मी? यस यस, अभी जो बताया है आपने परिभाषा, यस यस सर। जब तक हमें ये पता नहीं होगा कि हमें कौन से स्थान के बारे में बात करनी है या मतलब वस्तु के बारे में, तो जब तक सेंटेंस पूरा नहीं होगा। नहीं, ठीक बोल रहे हैं। हमारा क्वेश्चन समझने का प्रयास करिए कि हमने नाउन जान लिया, अब हम इसका रोल क्या है, इसको सेंटेंस में कहीं जगह है कि नहीं है। हम जब सेंटेंस में कहीं नाउन का जब वाक्य रचना करते हैं तो कहीं संज्ञा को स्थान देते हैं कि नहीं देते हैं, इसका क्या महत्व है? जब तक हम ये नहीं जानेंगे आगे की लैंग्वेज स्किल हमें नहीं आएगी। चलिए सर, हाँ कोई बात नहीं बेटा, बहुत अच्छा है, ट्राई किया, बहुत अच्छी बात, आप लोग ट्राई करिए। अब हम देखिए, अब आगे हम इस पे आ गए हैं, व्हाट इज अ सेंटेंस। जब आप इस पे आएंगे तो यू विल बी क्लियर। हम सारा क्लियर करेंगे कि नाउन का फंक्शन क्या है, प्रोनाउन का फंक्शन क्या है। अब ये हमें जवाब दीजिए आप लोग, व्हाट इज अ सेंटेंस, अब ये तो बता ही पाओगे आप लोग। बच्चों ट्राई करो बोलने का, वाक्य किसे कहते हैं, नसरुल्लागंज, सीहोर, बुरहानपुर, ये बताइए, नेपा नगर की, आप बहुत बड़ी संख्या में बैठे हैं, वाक्य किसे, हिंदी में बता दो बेटा, हिंदी में। हेलो, हाँ बताओ बताओ, कोई बात नहीं, घबराओ नहीं, वाक्य किसे कहते हैं। जब वाक्य, अभी हमने बताया था लैंग्वेज क्या होती है, वर्ड, सेंटेंस एंड मीनिंग, ये तीनों चीज ध्यान रखिए, तो हमें मालूम होना चाहिए, हमें भाषा समझ लिए है, अब वाक्य क्या होता है बताइए, ये बेसिक चीज है, जब तक इसको नहीं समझे। हाँ बच्चे बताइए प्लीज, सेंटेंस इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स विच हैविंग कंप्लीट मीनिंग। सेंटेंस इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड हैविंग कंप्लीट मीनिंग। ओके ओके बेटा, वेरी गुड बच्चे, लेकिन ये अगर हम कहें कि ये ग्रामर के, हम आपको एक एग्जांपल दे रहे हैं, आप देखिए, अभी आप माइक लिए रहिए, अभी हम क्लैरिफाई करते हैं। अब आप देखिए, हमने नीचे आई हैव गिवन सिक्स लाइन्स, पहली लाइन पढ़िए बेटा, क्या लिखी है स्क्रीन पे, अभी जिसने बताया है बच्ची ने कि सेंटेंस इज ए ग्रुप ऑफ वर्ड्स विच हैव कंप्लीट मीनिंग, तो उससे मैं कह रहा हूं ये लाइन पढ़िए, स्क्रीन पे लिखी है, सम हिंट्स ऑन, सम हिंट्स ऑन पब्लिक स्पीकिंग, यस बेटा, इज कमिंग टू कंक्लूजन, बस केवल पहली लाइन पढ़ दो, उसके बाद पहली लाइन पढ़ ली है आपने, बहुत अच्छा किया। अभी हमें बताइए ये सेंटेंस है कि नहीं है, क्योंकि आपके पास है बेटा, नहीं है, क्यों नहीं है? अभी आपने कहा ग्रुप ऑफ वर्ड्स हो, कंप्लीट मीनिंग हो, ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, 1, 2, 3, 4, 5 वर्ड्स हैं इसमें, मीनिंग भी कुछ हद तक क्लियर भी है कि पब्लिक स्पीकिंग पर कुछ हिंट है सर, कंप्लीट मीनिंग नहीं है, कंप्लीट मीनिंग नहीं है, क्या मीनिंग है इसकी, कंप्लीट मीनिंग क्यों नहीं है, अगर हम पूछे कंप्लीट मीनिंग क्यों नहीं है सेंटेंस, सर सब्जेक्ट नहीं है। हाँ यस, वेरी गुड गर्ल, नाउ यू हैव कम टू माय पॉइंट, हैं, सेंटेंस का मतलब, बहुत अच्छी बच्ची है, सेंटेंस का मतलब होता है, स्ट्रक्चर ऑफ सेंटेंस क्या होता है, कोई भी वाक्य में जब तक सब्जेक्ट नहीं है तब तक वाक्य नहीं बन सकता है, एवरी सेंटेंस हैज इट्स सब्जेक्ट। अब जब सब्जेक्ट नहीं है तो हम सब्जेक्ट लाएंगे कहां से, अभी हमने बताया थोड़ी देर पहले कि जो भी अंग्रेजी हम लिखते हैं बोलते हैं वो सब कुछ इन पार्ट्स ऑफ स्पीच के जो अंदर ही आती है, तो सब्जेक्ट हम कहां से लाएंगे, सब्जेक्ट हम लाएंगे पार्ट्स ऑफ स्पीच से। अब कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच सब्जेक्ट बन सकता है बताइए आप, ये भी बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, बता सकोगे आप लोग, जानते होगे कि जो भी सेंटेंस में जो भी होता है, जो भी चीज है वो सब पार्ट्स ऑफ स्पीच में से ही है, ये हमेशा ध्यान रखना। अभी हम उसको भी क्लियर कर देंगे, क्योंकि बेसिक चीजें हैं लैंग्वेज लर्निंग प्रोसेस में आप हैं, हम सब्जेक्ट कहां से लाएंगे, आंसर ये है कि हम सब्जेक्ट पार्ट्स ऑफ स्पीच से लाएंगे, लेकिन कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच सब्जेक्ट बनेगा ये बताइए आप हमें। हाँ बेटा, यस नाउन, क्या नाम है बेटा तुम्हारा, सोनिया लाट, सोनिया, इट इज, यू आर गुड गर्ल, थोड़ा बताओगी समझ में आएगा, दूसरे बच्चे भी सुनेंगे, नाउन,
अब हम उस पे बात पे आ रहे हैं जो हमने पहले बताया था, वाई डू बी स्टडी पार्ट्स ऑफ स्पीच। अगर हम पार्ट्स ऑफ स्पीच नहीं पढ़ेंगे, उनका फंक्शन नहीं जानेंगे, तो हम सेंटेंस नहीं बना सकते हैं। क्यों? सेंटेंस बनाने के लिए प्राइमरी रिक्वायरमेंट है हमारी, सब्जेक्ट होना चाहिए। तो सब्जेक्ट कौन बनता है? नाउन। और अगर हम कहें कहीं कहीं पर नाउन नहीं होता है, तो उसकी जगह हम क्या यूज करेंगे? बताओ बेटा तुम, कोई सीहोर से, रसूलागंज। अच्छा सोनिया जी आप ही बताइए, जब हम नाउन का उपयोग नहीं करना चाहते हैं और सेंटेंस बनाना चाहते हैं, तो हम क्या लगाएंगे उसमें? प्रोनाउन। यस, प्रोनाउन। सभी बच्चे अच्छा बोल रहे हो तुम लोग, क्यों? अब ये चीज समझ गए आप, पार्ट ऑफ स्पीच में देयर आर टू काइंड्स ऑफ, ये सब आप लोग जानते हो, लेकिन इसकी सिस्टमेटिक नॉलेज, इसका महत्व तो नहीं समझ रहे हो। सेंटेंस में जो भी एनी वर्ड दैट कम्स एज सब्जेक्ट, इट इज आइदर नाउन और प्रोनाउन, दोनों एक साथ यूज नहीं करेंगे। जहां नाउन करना है वहां नाउन करेंगे, जहां प्रोनाउन करना है वहां पर हम प्रोनाउन करेंगे, लेकिन सब्जेक्ट बनेगा। अब सब्जेक्ट तो तुमने बता दिया नहीं है, अब एक और चीज होती है जो जरूरी है सेंटेंस के लिए, वो ऊपर नहीं है इसमें, कौन सी चीज है जरा बताओ बच्चों? सब्जेक्ट तो ले आए, अभी अधूरा हुआ मामला, अभी आपने आधी बात बताई है। सब्जेक्ट से तो सेंटेंस बनता है, दूसरी क्या चीज जिससे सेंटेंस बनता है? बताओ बताओ बच्चों, सब बहुत अच्छे बच्चे हो, सब जान रहे हो, तो बोलना सीखो। दूसरी, गलती हो जाए कोई बात नहीं, गलती करके ही बच्चे सीखते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है वर्ब, जिसे हम कहते हैं वर्ब। तो सेंटेंस का फार्मूला क्या होता है? व्हाट इज अब ग्रुप ऑफ वर्ड्स, मीनिंग तो उसका एक्सप्लेनेशन है। जब हम वाक्य का की व्याख्या करते हैं तो हम कहते हैं ये शब्दों का समूह है, इसमें मीनिंग होनी चाहिए। लेकिन बेसिक चीज क्या है, उसकी आधार स्ट्रक्चर क्या है? जैसे हमारा स्ट्रक्चर, हमारी बोन्स हैं बॉडी का, ऐसे उसका स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट प्लस वर्ब, सब्जेक्ट प्लस वर्ब। अगर सेंटेंस में सब्जेक्ट है और वर्ब है तो सेंटेंस कंप्लीट है, और अगर वो सेंटेंस में सब्जेक्ट है और वर्ब नहीं है तो उसको हम क्या कहते हैं बच्चों? यू टेल मी, अगर कोई सेंटेंस अपूर्ण है, जैसे ऊपर वाला लिखा हुआ है सम हिंट्स ऑन पब्लिक स्पीकिंग, दूसरा लिखा है ऑन कमिंग टू कंक्लूजन, ये दोनों सेंटेंस अपने में पूरे नहीं है, इसलिए नहीं है कंप्लीट फ्रॉम ग्रामर पॉइंट ऑफ व्यू, इट इज नॉट ए कंप्लीट सेंटेंस, बिकॉज इसमें सब्जेक्ट नहीं है, इसमें वर्ब नहीं है। ठीक है, तो ये क्या है बताइए, उसको क्या कहेंगे? जो वाक्य है फ्रेज। यस यस, वेरी गुड बॉय, इट इज फ्रेज। इसलिए हम बताना चाहते हैं लैंग्वेज स्किल सीखने के पहले, जो वाक्य पूर्ण वाक्य होता है, पूर्ण वाक्य को हम क्या कहते हैं? कंप्लीट सेंटेंस। कंप्लीट सेंटेंस में इट इज नेसेसरी दैट देयर मस्ट बी वन सब्जेक्ट एंड वन वर्ब, एंड इनकम्प्लीट जो होता है उसको हम कहते हैं फ्रेज। तो देयर इज वन थिंग सेंटेंस, अनदर थिंग इज फ्रेज। अब इसके अलावा भी एक और चीज होती है जो आप यूज करते हैं, उसे कहते हैं क्लास। ये भी सेंटेंस पढ़ा होगा आपने, वर्ड सुना होगा, सेंटेंस फ्रेज इन क्लास। एक क्लास भी होता है, सी एल ए यू एस ई। अब क्लास क्या होता है बच्चों, बता पाओ कोई आप? हाँ हाँ बताइए बच्चों, प्लीज थोड़ा जल्दी बताइए, नहीं थोड़ी देर में टाइम खत्म हो जाएगा, हम अपना पूरा नहीं कर पाएंगे। क्योंकि क्लास क्या होता है आप समझ गए, सेंटेंस ही होता है वाक्य, और अपूर्ण वाक्य भी जिसकी अंग्रेजी होती है फ्रेज, ये भी जान गए। अपूर्ण क्यों होता है? उसमें आइदर सब्जेक्ट और वर्ब इज मिसिंग, दैट इज नॉट ए कंप्लीट सेंटेंस। एंड व्हाट इज क्लास? हिंदी में उसे कहते हैं, हम हिंदी बता दे रहे हैं, उपवाक्य। क्लास की हिंदी होती उपवाक्य, वो वाक्य है लेकिन उपवाक्य है। तो उस किसको कहेंगे क्लास? ग्रामर के भाषा में आप, जैसे हमने बताया था सब्जेक्ट और, हाँ यस, मैं और मैं नॉट है कंप्लीट क्लास। हम क्लास, क्लास की बात करा रहे हैं, सेंटेंस बताइए क्लास किसे कहते हैं? मैं और मैं नॉट है कंप्लीट सेंटेंस। बेटा दोबारा बोलो जरा, थोड़ी आवाज नहीं आई। मैं और मैं नॉट कंप्लीट सेंटेंस।
चलिए हम बताए दे रहे हैं, कोई बात नहीं, बहुत अच्छा प्रयास कर रहे हो। देखिए इसमें जो क्लाज होता है, जब हिंदी में आप इसकी व्याख्या करेंगे तो क्लाज की व्याख्या क्या हुई, उपवाक्य। ये वाक्य है, क्लाज इटसेल्फ इज अ सेंटेंस बट इट इज ए सबॉर्डिनेट सेंटेंस, इट मे बी कोऑर्डिनेट सेंटेंस, इट इज ए पीस ऑफ ए बिग सेंटेंस। एक बड़े वाक्य का एक छोटा सा अंश होता है लेकिन वो स्वयं वाक्य होता है। वाक्य का मतलब फिर उसी बात पे आइए, सब्जेक्ट भी होगा और वर्ब भी होगा। ग्रामेटिकली उस क्लाज में जहां पर, जैसे आप नीचे वाला देखिए, आप एक सेंटेंस, रमेश हु लिव्स इन दिल्ली इज ए प्रोफेसर, पढ़िए बेटा, फोर्थ बुलेट पे लिखा हुआ रमेश हु लिव्स इन दिल्ली इज अ प्रोफेसर। इसमें दो सेंटेंसेस दिख रहे हैं आपको, हाँ बोलिए या ना, दो सेंटेंस दिख रहे हैं बेटा, इन दोनों सेंटेंसेस को अलग अलग कर सकते हो आप लोग। रमेश हु लिव्स इन दिल्ली इज ए प्रोफेसर, रमेश जो दिल्ली में रहता है वो प्रोफेसर है। इट इज ए कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, ए कॉम्प्लेक्स है, लंबा है, मिश्रित वाक्य है, लेकिन इसके में दो सेंटेंस हैं, एक प्रिंसिपल क्लाज है और दूसरा सबॉर्डिनेट क्लाज है, तो अलग अलग कर सकते हो आप लोग। हाँ बताओ बच्चा, खरगोन से बताया था। हाँ सर, रमेश दिल्ली प्रोफेसर एंड हु इज लिविंग इन दिल्ली। बेटा एंड नहीं लगेगा, तुम कहां से बोल रहे बेटा, रायसेन से हैं जी। क्या नाम है तुम्हारा? मोहित कोस्टा हैं, मोहित कोस्टा। चलिए ठीक है, लेकिन देखो बेटा इसमें रमेश इज ए प्रोफेसर एक क्लाज हो गया, हु लिव्स इन दिल्ली दूसरा क्लाज हो गया। अब आप देखेंगे रमेश सब्जेक्ट है और इज इसका वर्ब है, इसके बाद दूसरा क्लाज है, हु सब्जेक्ट है, प्रोनाउन अभी बताया था, लिप्स वर्ब है, तो ये दोनों अपने में पूर्ण वाक्य हैं। तो अपूर्ण वाक्य को फ्रेज कहते हैं और पूर्ण वाक्य को, और जो उसका उपवाक्य, जो पूर्ण वाक्य उसको सेंटेंस कहते हैं। और क्लाज भी एक बड़े सेंटेंस का छोटा पीस है लेकिन अपने में पूरा सेंटेंस होता है, इसे कहते हैं क्लाज एनालिसिस। अब जैसे दूसरी बात और हम तुम्हें बताना चाहते हैं लैंग्वेज लर्निंग प्रोसेस में, जैसे राम रीड्स ए बुक है, ये सेंटेंस पढ़ा आप लोगों ने। अगर हम कहें, थोड़ा जल्दी जल्दी आंसर दीजिए कि हमें भी दो तीन पॉइंट और बताने हैं, राम रीड्स ए बुक, राम क्या है सेंटेंस में? सब्जेक्ट। यस वेरी गुड, राम क्या है? सब्जेक्ट है। और क्या है? जैसे पार्जिंग, सब सुना तुमने पार्जिंग? नहीं सुना होगा बच्चों, पार्जिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, पी ए आर एस आई एन जी। ग्रामर में आता है पार्स द फॉलोइंग वर्ड। जैसे राम का पूरा परिचय देना हो तुम्हें, जैसे आप हैं, आप रमेश कुमार हैं, इस मोहल्ले में रहते हैं, इस क्लास में पढ़ते हैं, ऐसा कॉम्प्लेक्शन, जैसे राम का हमें इंट्रोडक्शन दे सकते हो, सब्जेक्ट तो है, इट इज वेरी गुड, गुड आंसर, लेकिन और क्या है? अभी हमने कहा था कि अगर सब्जेक्ट है, नाउन सर। यस वेरी गुड, नाउन। अब नाउन में कौन सा नाउन है? नाउन प्रॉपर नाउन, इज वेरी गुड। अब जब नाउन है तो ये सब्जेक्ट हो गया, अब ये सब्जेक्ट है तो इसका वर्ब भी होगा कोई, तो बगैर वर्ब के, और सब्जेक्ट जब होता है तो एक चीज पढ़ी होगी तुमने बच्चों, ये सारी चीजें जानना है, किताब खरीदिए ग्रामर की, घर में पढ़िए, टीचर से पूछिए अपने कि राम इज प्रॉपर नाउन और नंबर कौन सा, सिंगुलर नंबर, आई एम गिविंग यू द पार्सिंग ऑफ दिस वर्ड, इस तरीके शब्द आपको समझना है। राम इज प्रॉपर नाउन, सिंगुलर नंबर, मैस्कुलिन जेंडर, राम कौन सा है, मैस्कुलिन जेंडर, एंड नाम, चूंकि ये सब्जेक्ट है इसलिए इट इज नॉमिनेटिव क्लास, इट इज नॉमिनेटिव केस, ये केस कौन सा है, नॉमिनेटिव केस है, और जब ये सब्जेक्ट है तो इसका हुआ सब्जेक्ट टू द वर्ब रीड्स। इतना आपको समझ में आया बच्चों? जब तक हम हर शब्द को, सारे शब्द काहे में आते हैं, ये सारे शब्द पार्ट्स ऑफ स्पीच में आते हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच के बियॉन्ड अंग्रेजी में कुछ नहीं है, इसीलिए उसे कहते हैं भाषा के अंग। हर सेंटेंस में आठों पार्ट्स ऑफ स्पीच मिलेंगे। राम क्या है? सब्जेक्ट है, इसलिए नाउन है,
नाउन है तो प्रॉपर नाउन है, प्रॉपर नाउन है और तो उसके अलावा सिंगुलर नंबर है, मैस्कुलिन जेंडर है, नॉमिनेटिव केस है, जब नॉमिनेटिव केस है तो इसका कोई वर्ब भी होगा, सब्जेक्ट टू दी वर्ब। अब हम जैसे कहें आपसे कि ए बुक लिखा है, ए है, रीड्स वर्ब हो गया, बुक नाउन हो गया, ये नाउन सब्जेक्ट भी होता है सेंटेंस में, ऑब्जेक्ट भी होता है। अब हम तुमसे एक बात पूछना चाह रहे हैं बच्चों, जरा थोड़ा जल्दी बताइएगा, ए क्या चीज है, ए जो ए अल्फाबेट लिखा है ये क्या चीज है? आर्टिकल। यस, कहां से बोले बच्चे? अच्छा, हिमानगर, सोनिया, यस, आर्टिकल है बेटा। तो अब तुम्हारे दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा, बहुत अच्छी बच्ची हो, हमने अभी तुम्हें 8 पार्ट्स ऑफ स्पीच दिखाए थे, उसमें नाउन था, प्रोनाउन था, वर्ब था, एडवर्ब था, एडजेक्टिव था, प्रीपोजिशन, कंजेक्शन, इंटरजेक्शन, अब उसमें आर्टिकल तो था ही नहीं, तो आपके दिमाग में क्वेश्चन नहीं आ रहा है कि आप कह रहे हैं कि जो भी हम लिखते हैं वो सारे पार्ट ऑफ स्पीच में से ही आता है, तो ये आर्टिकल चीज कौन सी है? तो आर्टिकल क्या होता है तुम्हें मालूम है? आर्टिकल क्या होता है? कुड यू डिफाइन आर्टिकल? एनी वन फ्रॉम एनी कॉलेज? सर, एडजेक्टिव। हाँ, वेरी गुड, यू आर वेरी गुड गर्ल। आर्टिकल, बैठ जाओ बेटा, आर्टिकल्स आर कॉल्ड, मतलब नॉर्मली दे आर कॉल्ड डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स, बट डेफिनेट आर्टिकल द इज डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव एंड ए और एन इट इज वन मीन्स दे आर एडजेक्टिव ऑफ नंबर, ए इज एडजेक्टिव ऑफ नंबर। तो अब आप वहीं पहुंच गए कि सेंटेंस में एडजेक्टिव है ये, कोई भी चीज पार्ट्स ऑफ स्पीच से आगे नहीं है, जो भी है सब पार्ट्स ऑफ स्पीच के अंदर है, इसलिए बच्चों हमारा आपसे ये कहना है कि पार्ट्स ऑफ स्पीच को बहुत अच्छे से पढ़िए, उनके काइंड्स जानिए, उनके फंक्शन जानिए, और उसके बाद आप अंग्रेजी अच्छा समझ जाएंगी, नाउन क्या होता है, प्रोनाउन क्या होता है, प्रोनाउन कितने काइंड्स होते हैं, नाउन के कितने काइंड्स होते हैं, इसके बाद आप समझ पाएंगे। जैसे अगर हम अभी पूछते हैं टाइम नहीं, प्रोनाउंस कितने होते हैं, तो आप लोग सोचो कुछ तो बताएं, कुछ नहीं बता पाएंगे, तो ये नहीं जानते हो तो किताब लेके पढ़िए, अपने टीचर से पूछिए। अब हम आगे बढ़ते हैं, ये जो स्ट्रक्चर हमने बताया था सेंटेंस का, स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट प्लस वर्ब इक्वल टू सेंटेंस, जैसे आप मैथमेटिक्स में पढ़ते हैं ऐसे ही ग्रामर में भी पढ़ा जाता है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब इक्वल टू सेंटेंस इन इंग्लिश लैंग्वेज। और हिंदी भाषा जो होती, जो कि हम बोलते अपनी मदर टंग हिंदी में है, तो कई बार हम गलती कर जाते हैं, कई बार वी कमिट सम मिस्टेक। अंग्रेजी में सब्जेक्ट के बाद वर्ब आता है, हिंदी में सब्जेक्ट के बाद ऑब्जेक्ट आता है, वर्ब सबसे बाद में आता है। जैसे मैं खाना खाता हूं, तो खाता क्रिया है ये बाद में आ रही है, खाना जो है कर्म है वो पहले आ रहा है, लेकिन हम जब ट्रांसलेट अंग्रेजी में करते हैं तो उसका स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है। कई बार हम हिंदी, चूंकि हमारी मदर टंग है, वी लर्न इंग्लिश एज अ सेकेंड लैंग्वेज, तो ऐसी स्ट्रक्चरल मिस्टेक हम करते हैं। तो हमेशा यह ध्यान रखिए, सब्जेक्ट के बाद वर्ब आता है, वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट आता है, कभी कभी प्रीपोजिशन भी बीच में आ जाती है, लेकिन ये क्रम यही रहेगा, सब्जेक्ट के बाद कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आता है। डोंट बी मिसगाइडेड बाय हिंदी लैंग्वेज, हिंदी की अपनी व्याकरण है, अंग्रेजी की अपनी व्याकरण है। अब ये देखिए बेटा, हमने ये जो स्ट्रक्चर बताया, 5 सेंटेंसेस आपके सामने है, आदित्य स्लीप्स, पीयू स्लीपिंग, आई लाइक राइस, ही लव्स हर जॉब, ही इज फनी, द वर्कर्स आर लेजी, नेहा इज हियर, फ्लावर्स आर एवरीवेयर, नो वन वॉज देयर, शी इज माई मॉम। अब ये बताइए इसमें कॉमन चीजें क्या हैं? ये आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर, इसमें 2 चीजें सब में कॉमन है, अभी हमने बताया है, सबको बोलना चाहिए, एकदम आंसर आना चाहिए कि 2 चीजें जो कॉमन है वो सब्जेक्ट और वर्ब है, ये एकदम आपके बिल्कुल आंसर देना सीखो कि ये 2 बेसिक कंपोनेंट्स हैं, इनके बिना सेंटेंस नहीं बन सकता है। ऑब्जेक्ट भी जोड़ सकते हैं, एडजेक्टिव भी जोड़ सकते हैं, एडवर्ब भी जोड़ सकते हैं, फिर नाउन जोड़ सकते हैं, उसको ऑब्जेक्ट जो भी कह लीजिए, लेकिन बेसिक चीजें क्या हैं? जब तक सब्जेक्ट नहीं है और वर्ब नहीं है, तब तक सेंटेंस नहीं बन सकता है। आप इन 5 सेंटेंस देखिए, यू हैव सब्जेक्ट एंड वर्ब। अब हम आगे चलते हैं, अब मेथड ऑफ लैंग्वेज लर्निंग। अब ये आपके सामने चार्ट बना हुआ है कि आप लैंग्वेज सीखेंगे तो कैसे सीखेंगे। एक पार्ट है ग्रामर और टेंसेस,
और दूसरा पार्ट है वोकेबुलरी एंड वर्ड फॉर्मेशन। अब यहाँ पर थोड़ा सा समय कम है, खत्म हो रहा है, हम आपको बताए दे रहे हैं कि लैंग्वेज जब सीखते हैं उसके कई पार्ट हैं। लैंग्वेज स्किल को सीखने के लिए हमें फोनेटिक्स भी आना चाहिए, हमें फोनेमिक्स भी आना चाहिए, हमें उसका मॉर्फोलॉजी भी आना चाहिए, हमें सीमेंटिक्स और सिंटैक्स भी आना चाहिए। ये जो ग्रामर का पार्ट है सिंटैक्स में आता है, वाक्य रचना, वोकैबुलरी और वर्ड फॉर्मेशन है, ये मॉर्फोलॉजी में आता है, उसका क्या स्वरूप है, क्या है, इसके बाद ये तो हम पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पर हम फोनेटिक्स नहीं पढ़ रहे हैं। लैंग्वेज स्किल का वो भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है बच्चों, हाउ टू प्रोनाउंस इंग्लिश लैंग्वेज, हाउ टू प्रोनाउंस इज इंग्लिश वर्ड्स। जब तक आप प्रोनाउंसिएशन, मॉडुलेशन, एक्सेंट, स्ट्रेस नहीं जानेंगे तब तक आपकी लैंग्वेज स्किल अधूरी रहेगी। केवल आप वाक्य रचना समझ गए, ग्रामर समझ गए, कैसे वाक्य बनता है, लेकिन उसका वो भी पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है कि इनका उच्चारण कैसे करेंगे। तो इतना ही बच्चे, आज हमने ये, हमें टाइम, ये आप एक और स्लाइड देख लीजिए, ये भी उसी से संबंधित है, और इसके बाद बारोइंग वाला चैप्टर छूट गया है कि हम बहुत से बारो करते हैं दूसरी लैंग्वेज से, वो हम नेक्स्ट टाइम पढ़ाएंगे आपको। बारोइंग एक छूटा है, देन लैंग्वेज स्किल में प्रीफिक्स, सफिक्स, एंटोनिम्स, सिनोनिम्स। आप एक शॉर्ट में एक बात हमेशा याद रखिए बच्चों, पहले जानिए भाषा क्या होती है, दो प्रकार की होती है, वर्बल, नॉन वर्बल, और ये सब पार्ट्स ऑफ स्पीच का पढ़ना बहुत जरूरी है। इसके बाद जब भी भाषा सीखे, ग्रामर, ट्रांसलेशन ये तो पढ़े ही, साथ में उसका प्रोनाउंसिएशन भी समझे, उसका फोनेटिक्स भी पढ़े, उसका मॉर्फोलॉजी भी पढ़े, उसका सिंटैक्स भी पढ़े, उसका सिमेंटिक्स भी पढ़े, तभी आप स्किल्ड हो पाएंगे भाषा में, उसके बिना भाषा नहीं जानेंगे। बहुत छोटा समय था, इसलिए नेक्स्ट में हम इसको कंटिन्यू करेंगे, नेक्स्ट पीरियड में आप लोग आइए और नोटबुक लेके सुनिए, पढ़ के आइए। ओके, थैंक यू वेरी मच। अगर कोई क्वेश्चन आप पूछना चाहते हो, एनी क्वेश्चन, आई एम गिविंग यू 2 मिनट्स, कोई भी शंका है कोई, क्योंकि बहुत कम समय में पूरा लैंग्वेज नहीं पढ़ाया जा सकता है, ये हमेशा ध्यान रखिए, लैंग्वेज स्किल होती है, ये बगैर ट्रेनिंग उसके नहीं आ सकती है, पढ़ने के साथ साथ हमें ट्रेनिंग भी करना है, प्रैक्टिस भी करना है, और इसका अभ्यास भी करना है, साथ साथ उसका उच्चारण भी, प्रोनाउंसिएशन, फोनेटिक्स इज वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, जो आपका इसमें मिसिंग है। लेकिन आप घर में पढ़िए, अच्छी डिक्शनरी रखिए, अच्छा ग्रामर किताब रखिए, और अपने टीचर से सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच के फंक्शन, उनका रोल सीखिए। ओके, थैंक यू वेरी मच। इफ यू डोंट आस्क क्वेश्चन, थैंक यू वेरी मच।